हेलो गाइस, तो वेलकम टू फन कोलकाता। तो गाइस फिर आज के लिए आपके लिए मैं एक न्यू अनबॉक्स लेके आ गया हूँ। तो गाइस आज जो आपके लिए अनबॉक्स लेके आया हूँ ये है एक अलमीरा किड्स के लिए जो है वार्डरोब अलमीरा। और मुझे ये 1000 रुपीज़ प्राइस में मिल रही थी, बट मुझे डिस्काउंट देके 900 में मुझे मिल गई है। जो ना मीशो ऐप से मैंने इसको बुक किया था। और गाइस अभी इसको मैं अनबॉक्स करूँगा। अनबॉक्स कर तो उसको कैसे असम्बल करते हैं, कैसे रेडी करते हैं, सारे कुछ आपको इस वीडियो में दिखलाऊंगा। और ये बहुत बेटर अलमीरा है क्योंकि इसमें आपको जो अलमीरा में जो सिस्टम दिया है वो आप देखोगे अभी वीडियो में, तो आपको क्लियर समझ में आएगा क्या सिस्टम इसके अंदर है। और अपने किड्स के बच्चों के लिए जो किड्स के लिए कुछ भी आप रखना चाहते हो, उसके ड्रेसेस या उसके जो भी क्लॉथ है, तो आप काफ़ी आसानी से रख सकते हो। इजी है कि यूज़ करना। तो गाइज़ चलो फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं, दिखाते हैं। तो गाइज़ वीडियो एंड तक देखना तो समझ में आएगा। इसके डिस्क्रिप्शन पे लिंक मैं दे दूंगा, अभी परचेस कर सकते हो। और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना। और फन कोलकाता में अगर पहली बार तो ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो गाइज़ चलो फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं गाइज़। तो अब देख पा रहे हो कि मैंने इसकी अनबॉक्स कर दिया हूँ। और इसमें जो प्लेट दी हुई है, ये प्लेट इसका जो ट्रे है बहुत स्ट्रॉन्ग है और ये प्लास्टिक के बना हुआ है। अब देख पा रहे हो बहुत ही ब्यूटीफुल फ्रेम है। बहुत सारे में आपको काफ़ी पतले फ्रेम होते हैं, ट्रे होती है इसकी, जो कपड़े रखने में, ड्रेस रखने में नीचे की तरफ वो झूल जाते, नीचे की तरफ गिरने का डर होता है और कंफर्टेबल नहीं हो पाता है। बट ये इसका अच्छा है। और इसके जो रॉड दिए हुए हैं ये भी प्लास्टिक के हैं और बहुत अच्छे हैं और काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल के हैं। तो इसको असेंबल करना भी काफ़ी इजी है। इसके जो सिस्टम्स हैं जो मैंने आपको दिखाया उसमें दिया हुआ है, स्टेप बाय स्टेप आप देख के काफ़ी इजी तरीके कर सकते हो। और साथ में इसमें आपको व्हील भी दिया हुआ है। साथ में व्हील के साथ आप अपनी अलमीरा को आप कहीं भी लेके जा सकते हो, किड्स के ड्रेस आसानी से रख सकते हो। और बहुत सारे साइड में भी इसमें दिए हुए हैं जो आप आसानी से इसमें रखना आपके लिए, मतलब कोई भी चीज़ स्किप करना काफ़ी ईजी होगा। तो इसको आप देखो, इसके जो प्लेट हैं 5 फ्रेम में इसको सिस्टम का इंक्लूड किया हुआ है। इस तरीके से आप इसको ऐड कर सकते हो। तो इसे मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। तो इस तरीके से इसको सारे फ्रेम को आप ऐड करो और आपकी अलमीरा यहाँ से बन सकती है। तो चलो फटाफट गाइज़ इसको ऐड कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे इसको हम रेडी करेंगे गाइज़।
तो गाइज़ आप देख पा रहे हो कि मैंने काफ़ी इजी तरीके से उसको असेंबल कर लिया और ये मेरी अलमीरा हो गई रेडी है। इसमें 5 प्लेट में है, ऊपर की तरफ भी आप कपड़े रख सकते हो, नीचे की तरफ भी रख सकते हो, चैन सिस्टम दिया हुआ है, नीचे की तरफ भी है, साइड में मोबाइल वगैरह आप रख सकते हो, चारों तरफ सारे सिस्टम ऊपर की तरफ भी रख सकते हो, सारे कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल का सब कुछ है। तो गाइज़ वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करना, शेयर करना और फन के बाद अगर पहली बार जरूर सब्सक्राइब करना, ऐसे आपके लिए अच्छे वीडियो लेके आता रहूँगा। बाय बाय फ्रेंड।